इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छी होती है। तो एक और चीज़ देखी जा सकती है कि इनकी स्वभाव में जो कम्युनिकेशन होता है वो इनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है। अपनी बात को कन्वे करना इन्हें अच्छे तरीके से आता है। तो अपनी बात को वो कन्वे कर सकते हैं, चाहे वो इनके मुँह से हो, ज़बान से हो, या फिर इनके राइटिंग या इनका जो प्रोजेक्ट, जैसे आजकल जो होता है कि आप किसी चीज़ को प्रेज़ेंट करते हैं, प्रेज़ेंटेशन जो होता है वो इनका काफ़ी अच्छा हो सकता है। तो प्रेज़ेंटेबल होते हैं, प्रेज़ेंट कर सकते हैं कोई भी चीज़ को, अपने आइडिया को काफ़ी अच्छे से दुनिया के सामने रख सकते हैं, प्रेज़ेंट कर सकते हैं, चाहे वो लिखित में हो, चाहे वो प्रेज़ेंटेशन में से हो, चाहे वो बातों में से हो। तो इनका कम्युनिकेशन इनका एक स्वभाव का जो है वो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है।